डर लग रहा है थोड़ा भाई। डर लग रहा है भाई। फॉर्च्यूनर का हाल देखो, पूरी ऐसे टेढ़ी हो रखी है भाई। सीख गया, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, आजा आजा। पीयूष को देखो भाई क्या कर रहे हैं यहाँ पे, पिछला टायर उठ गया इसका। तो भाई सुबह सुबह पोपट हो चुका है, हमारी थार खराब हो गई है, पता नहीं क्या हो गया इसमें, एकदम हीट हो गई है और ये चल ही नहीं रही है, मतलब आगे बढ़ ही नहीं रही है। और देखो इसका फैन चल रहा है बहुत तेज। भाई जी वैगन सही है ना, पेट्रोल ना डीजल ना कूलेंट ना कुछ, अपना चार्ज करो और चलो। तो तीनों गाड़ियां पार्क कर दी हैं, अभी चलते हैं अंदर। तो गाइस बैठते हैं अब यहाँ पे, देखो हमारे लिए सीटिंग लगा दी है बढ़िया सी।